अरे अरे कोई इसको अड़ुल सा दे दो भाई। हाय अड़ुल सा वो क्या होता है? अरे मेरा बच्चा, इसको अड़ुल सा नहीं पता। मौशीची मोजा खांसी होने पर मौशी अड़ुल सा ही देती थी। हम सब ने अड़ुल सा ही पिया है। मान्यवर आप क्या पीते हैं? आईला सेम अंकल अड़ुल सा। हाँ देखा। और चाचा आप क्या पीते थे? ओ चाचा हाँ आप क्या पीते थे? मैकडॉल।